ये है माँ नागणेचा कृपा पिग फार्म। पिछले 10 साल से ये फार्म आज तक बढ़िया स्तर पे चल रहा है। आपकी बात करवाते हैं मिस्टर नन सिंह जी, जो इसके ओनर हैं। सामने खड़े हैं, ये उनकी गाड़ी है और सामने ये खड़े हैं, उनसे बात करवाते हैं आपकी। ये है मिस्टर नन सिंह जी, जो पिछले 10 साल से ये पिग फार्मिंग का काम कर रहे हैं और अच्छा बेनिफिट कमा रहे हैं। जिन्होंने मात्र 10 सूर्यों से ये फार्म स्टार्ट किया था और आज इस स्तर पे हैं कि उनके पास में गाड़ी घोड़े हर चीज़ की व्यवस्था है। ये आप देख रहे हैं, ये उनका फार्म है। आपको फार्म के अंदर ले चलते हैं। ये इधर ये इंजन वगैरह चल रहे हैं, गाड़ी घोड़े खड़े हैं। ये पानी की टंकी है और ये फार्म में सफाई चल रही है और ये अंदर मादा ब्याई हुई है। ये आप देख रहे हैं, ये देखो काफ़ी इन्होंने मेहनत की है। ये देखिए, ये इनके पास में ये बच्चे वगैरह, ये खाना वाना इनका चल रहा है। ये बच्चे दूध पी रहे हैं। ये मादा है, मादा के पास में बच्चे हैं। उधर पीछे भी बच्चे हैं। ये देखिए, हर खंड में आपको बच्चे मादा सब मिलेंगे। ये देखो, ये लगभग आज 15-16 दिन के बच्चे हैं जो मादा के पास बैठे हुए हैं। हर खंड में इनके पास में बच्चे हैं, हर मादा के पास में इनके पास में बच्चे हैं। ये देखो, दूध पी रहे हैं बच्चे। और आज इन्होंने काफ़ी बेनिफिट कमाया। इस लेवल पे फार्म है कि आज इनको देखने की किसी प्रकार की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, ये चारों तरफ से फार्म इनका भरा हुआ है। ये हम आपको दिखा रहे हैं। ये बच्चे वगैरह सब अंदर बैठे हुए हैं। ये मादा है अंदर, ये आपको दिखा रहे हैं। ये देखो, एक लेबर ये काम में लगे हुए हैं। ये देखो, ये बाहर अंदर सभी जगह ये लगे हुए हैं। ये बच्चे वगैरह आपको दिखाते हैं। ये हर रूम में इनके पास में बच्चे मादा, इन्होंने देखो 3-3 मादाओं को एक साथ किया। उनके बच्चे देखिए कितने सारे ये बच्चे इनके पास में हैं। ये देखिए, ये आपको हर तरफ इन्होंने देखो क्या 3-3 मादाओं को एक साथ डाल रखा है। तीनों मादाओं के बच्चे हष्ट-पुष्ट बच्चे दिखाई दे रहे हैं आपको। ये देखिए, इधर भी इन्होंने 2-3 मादाओं के बच्चे और मादाओं को डाल रखा है। और ये इनके पास में लेबर हैं, ये काम कर रही है। अंदर भी बहुत सारे जानवर हैं इनके पास में, ये आपको दिखा रहे हैं हम लोग। ये नर है एक। ये जो मादाएं ब्याने वाली हैं उनको इन्होंने डाल रखा है एक रूम में। और ये मादाएं हैं जो अभी बच्चे देने वाली हैं। और ये जो बच्चे 3-3, 4-4 महीने के हैं, ये आपको ये 3-3 महीने के बच्चे हैं। 3-3, 4-4 महीने के बच्चे हैं जो इसमें इन्होंने एक साथ कर रखे हैं फीडिंग के लिए। और ये मादाएं हैं जो जिनके बच्चे इन्होंने अलग किए हैं। हाँ, इनके बच्चे हैं इनके साथ में, ये आपको दिखाते हैं। अभी इन्होंने ये बच्चों को और मादाओं को एक साथ डाल रखा है। ये 2 मादा और उनके बच्चे हैं। इन्होंने इन बच्चों को और मादाओं को डाल रखा है। ये देखिए,
ये इन्होंने ये एक साथ डाल रखा है, ठीक है। फिर इन्होंने क्या किया है, ये इनका फार्म है जो अभी गार्बेज पे है और अच्छा चल रहा है, किसी प्रकार की बीमारी वगैरह कुछ नहीं है इनके फार्म में। और ये आपको ले चलते हैं इनके पीछे वाले हिस्से में। ये इन्होंने ये फार्म बना रखा है, ये आप दिखाते हैं। ये इन्होंने ये देखिए सर, ये इन्होंने आगे भी उसमें जानवर हैं, काफ़ी जानवर हैं, काफ़ी बड़ा फार्म है इनका। अभी जो नया कंस्ट्रक्शन चल रहा है वो भी हम आपको दिखाते हैं। ये इन्होंने नया अभी जो किया है, ये लगातार धीरे धीरे ये आगे से आगे बढ़ाते जा रहे हैं काम को। और ये अभी इन्होंने नया कंस्ट्रक्शन किया है जो कुछ ही दिनों में बनके तैयार हो जाएगा। इन्होंने ये ब्याने वाली मादा के लिए स्पेशली रूम बनाए हैं। और ये देखिए काफ़ी लंबा चौड़ा एरिया है। देखो एक मादा भी इन्होंने ये बच्चे दे रखी है, ये मादा दूसरी है जो ब्याने वाली हैं, और ये तीसरी मादा है, इसने भी शायद ये बच्चे दे रखे हैं। और ये इधर इनके पास में काफ़ी स्पेस है। देखिए ये इन्होंने स्पेस इसलिए छोड़ा है कि इसमें ये लगभग 10 रूम और बनाने के लिए इन्होंने स्पेस छोड़ा है, तो इसमें 10 रूम और बनाएंगे ये। तो इसी के साथ ये नंद सिंह जी जिनसे मैं मिलवाता हूँ। सर आपको कितने साल हो गए काम करते हुए? 10 साल हो गए। 10 साल हो गए। तो आपने कब स्टार्ट किया था? लगभग 10 साल यानी 2007-8 में स्टार्ट किया होगा ना? हाँ। तो इसमें आप कितनी मादा और कितने नर से स्टार्ट किया था? 9 मादा 1 नर। तो उसी का ये परिवार है सर इतना? का। लगभग अभी कितने जानवर है आपके पास में? अभी 500 जानवर है। 500 जानवर हैं। तो ये 500 जानवर उसी 9 मादा और 1 नर के हैं? उसी के हैं। तो और आपने काफ़ी माल भी बेचा होगा, सप्लाई भी किया होगा, कई फार्म भी खुलवाए होंगे। तो क्या आपका अनुभव क्या रहा, मतलब कैसा है ये बिजनेस? बढ़िया है, अच्छा है। तो इसको करना चाहिए नहीं करना चाहिए, ये मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ। जैसे कोई जो भी करना जो किसान है वो करता है तो फायदे में रहेगा, नहीं रहेगा, वो आपकी क्या राय है? बढ़िया करेगा तो अच्छा फायदा मिलेगा, और मेहनत करेगा तो सब कुछ मिलेगा इसमें। बढ़िया तो फायदा है। ये सब चीजें आपने 9 मादा और 1 नर से, जो गाड़ी घोड़े मुझे दिखाई दे रहे हैं, मोटरसाइकिलें आप बता रहे हैं कि घर पे भी गाड़ी है, तो सब उसी से हैं? सब उसी से। तो इसके अलावा आपका दूसरा काम भी है या इसी से आपका परिवार चल रहा है? सब इसी से। तो आपने तो बहुत अच्छी प्रोग्रेस की है। इसी के साथ मैं जय हिंद कहना चाहूँगा, और आपको भी आगे से आगे आप बढ़ते रहें, इसकी वो शुभकामनाएं देता हूँ। और इसी के साथ धन्यवाद।